कैसे हैं आप लोग। आज हमारा खाने में है सोयाबीन का रोल, सोया रोल और साथ में वेज चाउमीन। उसमें बहुत सारा सब्जी मिलाया हुआ है। तो देखते रहिए रोड साइड स्नैक्स, घर में बनाया हुआ। तो देखते रहिए, लेट्स स्टार्ट। बहुत अच्छे। अभी मैं चाउमीन ट्राई करूँगा। गोभी सॉरी।
सॉरी। आज का खाना कैसा लगा? ऑसम। तो सब लोग हम फिनिश कर चुके हैं हमारा खाना, तो वो खाए। मैंने ट्राई किया लेकिन हुआ नहीं। ये तो कोई चैलेंज नहीं है ना, ठीक है, धीरे से खाओ, कोई जल्दी नहीं है, ठीक है। तो आज के लिए इतना ही काफ़ी। सब्सक्राइब करना, बेल बटन को ज़रूर दबाना, लाइक कीजिएगा और कमेंट में लिखिएगा कैसा लगा और क्या क्या चाहते हो, ये भी कमेंट में लिखना। तो वो सारे कंटेंट लेके हम लोग, वो सारे खाना लेके, आपके डिमांड से खाना लेके हम लोग चले आएंगे। फिर आप नहीं कमेंट करेंगे तो कैसे पता चलेगा हम लोग को? अगर कोई हमारी वीडियो में गलती रहे तो वो भी बता देना। एकदम ठीक है। तो आज के लिए अच्छा लगे तो अपने दोस्त लोगों को, परिवार वाले को, रिश्तेदारों को शेयर भी कर सकते हैं। ओके, तो तब तक आज के लिए यहीं पे समाप्त कर रहे हैं। फिर देखिए अगले दिन हम लोग क्या खाना लेके आते हैं और क्या खाते हैं। टाटा।